إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة وبالرباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين قال الله تبارك وتعالى من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قتل دون ماله فهو شهيد ومن قتل دون عرضه فهو شهيد ومن قتل دون دينه فهو شهيد ومن قتل دون أهله فهو شهيد رواه أبو داود والترمذي ہر قسم کی تعریف توصیف بڑائی کبریائی پاکیزگی بزرگی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے سزاوار اور زیبا ہے جو ساری کائنات کا مالک رازق حاکم اور معبود برحق ہے لا کہا درود و سلام ہو تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پر خصوصیت کے ساتھ رحمت للعالمین سید المرسلین امام الانبیاء شافع محشر ساقی کوثر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد و بارک و صلی علی نبیک و حبیبک محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں معصوم بچوں اور پردہ نشین اسلامی مائیں اور بہنیں خطبہ جمعہ کا عنوان ہے آزادی ہند میں مسلمانوں کی قربانیاں اسی کی مناسبت سے اسلامی تعلیمات پر مشتمل امت محمدیہ کو دی گئی تعلیم کے تعلق سے قرآن کریم کی دو سورتوں سے دو آیات کریمہ کا انتخاب کرتے ہوئے میں نے تلاوت کی اور امام داؤد ابو داؤد اور امام ترمذی رحمہ اللہ کی نقل کردہ فرمان رسالت علیہ الصلوۃ والسلام میں نے آپ کے سامنے سنایا اس موضوع کو میں نے آج آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش اس لیے کیا تاکہ ہمیں معلوم ہو کہ ہماری تاریخ کیا ہے ہم جس ملک میں ہیں اس ملک کی عظیم تاریخ ہے روشن تاریخ ہے اور اس تاریخ کا ایک بڑا حصہ ہمارے آبا و اجداد سے تعلق رکھتا ہے اور حقیقت یہ ہے کہ جو قوم اپنی تاریخ بھلا دیتی ہے اس قوم کو دنیا سے بھلا دیا جاتا ہے اور جو قوم اپنی تاریخ یاد رکھتی ہے اور اپنے ماضی کو یاد رکھتی ہے اور اپنے ماضی کی تاریخ کی روشنی میں اپنے حال کو اور اپنے مستقبل کو بنانے کی کوشش کرتے ہیں وہی قوم دنیا کے اندر انقلاب پیدا کر سکتے ہیں وہی قوم دنیا کے اندر ترقی پا سکتے ہیں اور اس قوم کو جینے کا حق دیا جاتا ہے اسلامی تاریخ جو ہمارے اسلاف سے
जो असहाबे रसूल से हैं या उससे कबल की तारीख, तारीख अम्बिया अलैहिस्सलाम, इन सब तारीखों का मुताला करना हम मोमिनों के लिए, हम मुसलमानों के लिए ज़रूरी है। जहाँ तारीख अम्बिया, तारीख सहाबा और तारीख इस्लाम का मुताला करना है, वहीं पर हम और आप जिस मुल्क में रहते हैं, उस मुल्क में हमारी अपनी तारीख क्या है, हमारी अपनी हिस्ट्री क्या है, हमारे आबा व अजदाद की तारीख क्या है, इसका मुताला करना ज़रूरी है। खुसूसियत के साथ आज जिस दौर में हम और आप जी रहे हैं, अक्सर मेरे खुतबात में आपने सुना होगा कि इस वक्त हिंदुस्तानी सतह पर हमारे स्कूल और कॉलेजेस का जो सिलेबस तरतीब दिया गया है, इस स्कूल के निसाब तालीम के अंदर, इस सिलेबस के अंदर से मुसलमानों की तहजीब, मुसलमानों की तारीख, मुसलमानों का कल्चर, उनकी हिस्ट्री और उनकी तालीमात, उनके अइम्मा, उनके मुकद्दस शख्सियात और मकामात मुकद्दसा को गोया पूरी तरह ख़त्म कर दिया गया है। तो ऐसे मौके पर हमारे लिए और आपके लिए ज़रूरी हो जाता है कि इस मुल्क के अंदर जहां हमारी तारीख तकरीबन 1200 साल पुरानी या उससे पहले भी अगर हम और आप उसकी तारीख का जायज़ा लेते हैं, तो अहदे रिसालत अलैहिस्सलाम से गोया हिंदुस्तान के अंदर इस्लाम की आमद की तारीख है। सहाबा इकराम इस सरजमीन पर आए, ताबईन आए, तबे ताबईन आए और फिर बहुत सारे असलाफ आए, बहुत सारे मुजाहिदीन आए। इन तमाम तारीख का मुताला करना हमारे और आपके लिए ज़रूरी है ताकि आने वाली नस्लों को मालूम हो कि इस सरजमीन के ऊपर हमारे आबा व अजदाद के क्या कारनामे हैं और हमें यहाँ जीने का क्यों हक हासिल है। इस खदर तमीर तारीख और फिर उसके बाद जो है रफ्ता रफ्ता इस तारीख का आज उन्वान रखने का एक दूसरा मकसद ये भी है कि हिंदुस्तान की मौजूदा हुकूमत या मौजूदा माहौल ने मुसलमानों के ताल्लुक से ये नज़रिया पेश कर दिया है और हमारे बिरादरान वतन के दिलो दिमाग में ये बात पैवस्त कर दी है कि हिंदुस्तान के अंदर मुसलमानों का कोई हक नहीं है, ये काबिज़ हैं, इन्होंने कब्ज़ा किया था, मुसलमानों ने हिंदुस्तान की तरक्की के लिए कुछ नहीं किया है, मुसलमानों ने मनादिर तोड़कर मस्जिद बनाया है। इस तरह का नफरत का माहौल पैदा किया जा रहा है, इस तरह की असबियत की दीवारें खड़ी की जा रही हैं। ऐसे मौके पर हमें और आपको जानकारी होनी चाहिए कि लबे सड़क कोई गैर मुस्लिम भाई आपसे सवाल कर ले, चाहे वो औरंगजेब के ताल्लुक से हो, चाहे वो मोहम्मद बिन कासिम के ताल्लुक से हो, चाहे वो शाह इस्माइल शहीद के ताल्लुक से हो, या हिंदुस्तान की आज़ादी के ताल्लुक से कोई सवाल कर बैठे और आप और हम बगलें झांकने लग जाएं, तो वो यही तसव्वुर लेकर जाएगा कि हकीकत में इस कौम ने हिंदुस्तान को कुछ नहीं दिया है। लिहाजा मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं कि जहां आप अपने बच्चों की तालीम और तरबियत के लिए बहुत कुछ करते हैं, वहीं पर आप अपने असलाफ की तारीख का मुताला करवाने का इंतजाम कीजिए। और मैं अपने नौजवानों से दरख्वास्त करता हूं कि आपके हाथ में सोशल मीडिया, आपके हाथ में सारी दुनिया का निचोड़, आपके हाथ में मोबाइल की शक्ल में मौजूद है, आप किताबों का मुताला कीजिए, आप निकालिए, हिस्ट्री पढ़िए, आप लाइब्रेरियों को जाएं और आप अपनी जुबान के अंदर उलमा की जो तकारीर हैं उसको कम से कम सुनकर इस बात का निचोड़ तो आप अपने पास रखिए कि आपके आबा व अजदाद का इस मुल्क को बनाने में, संवारने में, इसकी तरक्की में, इसकी तज़ीन में, इसकी तालीम के अंदर और इसके उरूज के अंदर हमारे आबा व अजदाद का सब कुछ इसमें शामिल है। हजरत, गुफ्तगू को मैं मुख्तसर करते हुए सिर्फ जो मौजू का एक हिस्सा है, यानी हिंदुस्तान की आज़ादी में मुसलमानों का किरदार या मुसलमानों की कुर्बानियाँ, इसी को मैं आपके सामने सिर्फ इशारे और किनायात की शक्ल में पेश करूंगा। क्यों? इसलिए कि तकरीबन 350 साल की ये तारीख है, 350 साल की तारीख है, 400 साल के करीब की तारीख मैं आपके सामने 30 से 35 मिनट में कहां सुना पाऊंगा। किताबें लिखी गई हैं,
किताबें अपनों ने लिखा अलग बात है, गैरों ने लिखा है। और इस मुल्क की आजादी जिससे हासिल करना था, यानी अंग्रेज जो यहां काबिज हुए थे, अंग्रेज मुअर्रिकीन ने रिपोर्ट तैयार की, अंग्रेज मुसन्निफीन ने तारीख लिखी है, अंग्रेजों के खुद बहुत सारी किताबें हैं कि मुसलमानों ने इस मुल्क की आजादी के लिए और काबिज अंग्रेजों को इस मुल्क से भगाने के लिए कैसी कैसी कुर्बानियां अंजाम दी, चाहे वो अंग्रेजी जुबान के अंदर भी उनकी किताबें लिखी गई और उसके तराजिम भी मौजूद है, उसकी तराजिम भी मौजूद है। और डब्ल्यू हंटर की जो तारीख की किताब लिखी गई, उसकी किताब का तर्जुमा हिंदुस्तानी मुसलमानों के नाम से किया गया है। अगर हम और आप इन किताबों का मुताला करते हैं तो हमारे जिस्म के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, खून के आंसू बह निकलते हैं कि हमारे आबा व अजदाद को इस मुल्क की आजादी के लिए कैसी कैसी कुर्बानियां देनी पड़ी, कैसी कैसी सजाएं उनके ऊपर लगाई गई, किस तरह उन्हें जेल के सराकों के अंदर बंद किया गया, किस तरह उन्हें काले पानी की सजा दी गई, किस तरह उन्हें चक्की पेसने पर मजबूर किया गया, किस तरह उनके हाथों और पैरों में बेड़ियां डालकर लंबा लंबा सफर, तवील तवील सफर जो है पैदल कराया गया, किस कदर उन्हें भूखा और प्यासा रखा गया, किस कदर उन्हें तंग से तंग दामान कोठियों के अंदर बंद किया गया, एक एक रेल के डब्बे के अंदर सवो सवो लोगों को किस तरह भरा गया, जहां एक कदम रखने की जगह नहीं होती थी और जिसकी वजह से उस तंग दामानी की वजह से न तहारत को जाया जा सकता था, ना इस्तिंजा को जाने की जगह बाकी रहती थी, न सांस ले सकते थे। नतीजे में रात के अंदर कई कई लोग दम घुटकर मर जाते थे और कैसे उन्हें भूखा रखा गया। और तो और हमें और आपको इन किताबों के मुताले से मालूम यह होता है कि इन जालिमों ने जब हमारे आबा व अजदाद को सूली की सजा सुनाने के बाद रात के चांदनी की रोशनी में जेल का मुआयना करने के लिए आए, और जिन्हें सूली की सजा सुनाई गई थी वो हशाश और बशाश नजर आ रहे हैं, वो खुशो कुर्रम हैं, उनका वजन बढ़ गया है, तोला गया तो वजन बढ़ गया है। पूछा गया कि कल सुबह तुम्हारी फांसी होने वाली है, तुम्हारे चेहरों पर किसी भी किस्म का कोई गम नहीं, तुम्हारी शक्ल सूरत से कहीं तुम्हें तकलीफ महसूस नहीं हो रही है, और तुम्हारी जो बॉडी है उसे भी कोई गम लायक नहीं है। आकर सवाल करने वाले ने सवाल किया कि किस बात की खुशी है, तो कहने उन तीनों ने जवाब दिया कि हम जामे शहादत नोश करना चाहते हैं, और मोमिनों के लिए जामे शहादत से बढ़कर कोई चीज नहीं है, और मोमिनों के लिए जामे शहादत से बढ़कर कोई और मतलब और मकसूद नहीं है। न हुकूमत चाहिए, न सियासत चाहिए, न माल और दौलत चाहिए, हम तो जामे शहादत की खुशखबरी सुनकर खुश हो गए हैं। दुश्मन को यह बात राज नहीं आई, दुश्मन ने इनकी सजा को तब्दील कर दी, सजा को हब्से दवाम में तब्दील कर दिया, उमर कैद की सजा सुना दिया, और मौलाना यहिया अली रहमतुल्लाह अलैह की दाढ़ी को दुश्मन ने शहीद कर दिया, बाल कटवा दिए दाढ़ी के। मौलाना यहिया अली रहमतुल्लाह अलैह मुंडे हुए दाढ़ी के बालों को पकड़कर जारो कतार रोते हुए कहते हैं, ऐ मेरी दाढ़ी के बाल, तुम किस कदर मुबारक हो, अल्लाह ने तुम्हारी कुर्बानी को कबूल कर लिया, और तुम मुझसे पहले जामे शहादत नोश करते हुए और तुम मुझसे पहले जन्नत में चली जा रही हो, काश के ये कुर्बानी मुझसे भी कबूल की गई होती, काश मैं भी जामे शहादत नोश किया होता, मैं भी शहीद किया गया होता। यह है हमारे आबा व अजदाद की तारीख। मुसलमानों, हमें मालूम ही नहीं है कि हमारे आबा व अजदाद ने कैसी कैसी कुर्बानियां अंजाम दी हैं। हमारे आबा व अजदाद की कुर्बानियां सुनना चाहते हो, जाओ जवाहरलाल नेहरू जो हिंदुस्तान का सबसे पहला वजीर आजम बना था, जब वो सादिकपुर के पटना के इलाके को आता है, अपने सियासी दौरे पर आता है, तो वो अलल ऐलान इस बात का ऐलान करता है, पूरे हिंदुस्तान के मुसलमान और गैर मुसलमानों की कुर्बानियां एक जानिब, हिंदुस्तान के मुसलमान और गैर मुसलमानों की कुर्बानियां दरवाजों के एक पल्ले में, और उलमाए सादिकपुर की कुर्बानियां एक पल्ले में रखे जाए तो उलमाए सादिकपुर की कुर्बानियां वजनदार हो जाएगी। कौन है उलमाए सादिकपुर? उलमाए सादिकपुर जिनकी अजीम कुर्बानियां हैं, जिनका हिंदुस्तान की आजादी के अंदर
बड़ा अहम रोल रहा है, माली रोल रहा है, जानी कुर्बानी आ रही है और मुजाहिदीन को संभालने का रोल रहा है। और जिन्हें ईद के मौके पर अंग्रेज हुकूमत ने जो सजा दी, वो सजा आज हिंदुस्तान के अंदर दोबारा चल रही है। वो कोई नई सजा नहीं है जो शुमार हिंद के अंदर चल रही है। मुसलमानों ने इस सजा को पहले भी भुगता है। ईद का दिन था, ईद की खुशियां थी, ईद की नमाज के बाद अंग्रेज बुलडोजर लेकर आता है और उलमाए सादिकपुर के मकानों के ऊपर बुलडोजर चलाता है, उलमाए सादिकपुर की जायदाद को नेस्त व नाबूद करता है, तहस नहस कर देता है और उन्हें गिरफ्तार कर देता है। ये कोई नई बात नहीं है। मुसलमानों को डराने की, धमकाने की हर किस्म की कोशिशें माजी से की जाती हैं और अभी भी की जा रही हैं। और फिर अंग्रेज मुआर्रिख लिखता है, अंग्रेज मुआर्रिख W.W. Hinder अपनी किताब के अंदर लिखता है, शाम के मौके पर मैं निकलता तो दिल्ली के चौराहों पर देखता, दिल्ली की जामिया मस्जिद के पास से लेकर चांदनी चौक तक कोई दरख्त ऐसा बाकी नहीं रहता जिसके ऊपर दसियों उलमा को एक एक साथ फांसी के फंदे पर न लटकाया जाता था। वो लिखता है कि फांसियों पर लटकाने के बाद इन मुजाहिदों को, इन शहीदों को, इन वतन के वफादारों को दरख्त से निकालने वाला कोई नहीं होता। नतीजे में सूरज की गर्मी की तपिश में उनकी लाशें और उनका जिस्म जो है आग की शक्ल इख्तियार कर जाता। मुसलमानों, एक और अंग्रेज मुआर्रिख लिखता है, हम अपने खीमों में रहते थे और धुआं आता था, बदबू नजर आती थी। हम बाहर टहलने के लिए निकलते तो देखा जाता था कि सुअर की चर्बी के अंदर उलमा इकराम को लपेट कर एक एक साथ 40-40 उलमा को जला दिया गया, एक एक साथ 40-40 उलमा को जला दिया गया। एक और मुआर्रिख लिखता है, पटना का सफर करने के बाद, रिपोर्ट तैयार करने के बाद वो रिपोर्ट देता है अंग्रेज मुआर्रिख, अंग्रेज हुकूमत को, कि इस मुल्क की आजादी के लिए सिर्फ 1857 की जो जंग अजीम है, उस जंग के अंदर जो है सिर्फ और सिर्फ फिरक-ए-अहदीस यानी जमात अहले हदीस के लोगों के अफराद की जो कुर्बानियां है, वो कम से कम 5 लाख कुर्बानियां दी गई है। 5 लाख जाने जामे शहादत नोश की हैं। हजरत, ये तारीख कहां से शुरू होती है? ये तारीख 1650 के बाद से शुरू होती है। 1650 के बाद से शुरू होती है जब मुगलिया सल्तनत कमजोर होने लगी, आपस में इंतशार पैदा हो गया, अय्याशी के अंदर पड़ गए, कबाब और शबाब की आदत पड़ गई और फिर उनकी सहरा और उनके घरों के अंदर से, उनके खिलवत खानों से हुकूमत चलने लगी, तो गोया आहिस्ता आहिस्ता अंग्रेज जो है जहां हर चहारों जानिब से नए नए इलाके हर मुल्क के अंदर तलाश करते हुए, पानी के रास्तों से दाखिल होते हुए नई आबादियात की तलाश कर रहा था। और उसी दौर में जो है वो हिंदुस्तान के अंदर भी आगे बढ़ना शुरू किया और मुगलिया सल्तनत की कमजोरी को देखते हुए उस वक्त का सबसे बड़ा मुहद्दिस, उस वक्त का सबसे बड़ा आलिम और फिर जो है इमामुल मुहद्दिया और शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाहि अलैह के फर्जंद शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाहि अलैह दहलवी ने फतवा जारी कर दिया था और मुसलमानों को आगाह किया था कि देखो मुसलमानों, हिंदुस्तान अब कमजोर पड़ता जा रहा है, हिंदुस्तान दारुल हर्ब बनता जा रहा है। और फिर उसके बाद इस हिंदुस्तान की आजादी के लिए वहीं से शुरुआत हो जाती है, वहीं से शुरुआत हो जाती है। और फिर देखते ही देखते 1757 ईस्वी के अंदर जो है 1757 ईस्वी के अंदर प्लासी के मैदान में जंग होती है और वहां सिराजुद्दौला अंग्रेजों के खिलाफ और दूसरी कौमों के साथ जो है जंग करता है और मुसलमानों की गद्दारी की वजह से मुसलमान हमेशा हारा है। मुसलमान कभी शिकस्त नहीं खा सकता है जब तक कि खुद उसके अंदर पलने वाले, उसके अंदर रहने वाले आस्तीन के सांप उसे धोखा ना दें। लिहाजा सिराजुद्दौला को प्यासी के मैदान में मीर जाफर की वजह से जो है वहां उसकी गद्दारी की वजह से मुसलमानों को शिकस्त से दो चार होना पड़ा और 1757 की जंग जो गलवा पाने वाली थी लेकिन खुद एक मुसलमान की गद्दारी और उसकी बेवफाई की वजह से मुसलमानों को नुकसान उठाना पड़ा। और शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाहि अलैह ने अपने एक शागिर्द को और अपने रिश्तेदार को, दोनों को जमा करके, दोनों को तालीम और तरबियत देते हुए, हिंदुस्तान का माहौल बताते हुए उन्हें इस बात की तालीम दी कि अब हिंदुस्तान को अंग्रेजों की गुलामी से और हिंदुस्तान को कमजोर होने से बचाने के लिए
जिहाद की तैयारी करना जरूरी है। और फिर उसके बाद तहरीक शहीदैन शुरू होती है, और फिर उसके बाद मुजाहिदीन का काफिला शुरू होता है। वो काफिले के सिपे सालार अमीरुल मुजाहिदीन सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह और शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह, ये दोनों मिलकर बागडोर संभालते हैं। और बाकायदा शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह जामिया मस्जिद देहली के अंदर बाकायदा जिहाद की तैयारी शुरू की और घोड़े की सवार सीखना शुरू किए, और जमुना नदी से लेकर गंगा तक वो तीराकी सीखने लगे और दूसरे लोगों को जो गया तैयारी करवाए। और फिर उसके बाद इन दोनों ने मिलकर शुमाले हिंद को अपना अड्डा बनाया और वहां से गोया जिहाद का काम शुरू किया। और हिंदुस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में जो है वक्तन फवक्तन अंग्रेज के खिलाफ हल्ला बोलते रहे। उसी तरह जुनूब हिंद के अंदर 1757-1769 ईस्वी के अंदर जो है यहाँ मैसूर के अंदर जो हुकूमत चलती थी, शेर मैसूर जिसको कहा जाता है, टीपू सुल्तान रहमतुल्लाहि अलैह अंग्रेजों के खिलाफ हल्ला बोलने के लिए हमारे हैदराबाद के आसिफ जाही हुकूमत से, आसिफ जाही सल्तनत से, और कोई और इसी तरह जो है उस्मानिया सल्तनत से, तुर्की से और अतराफ अकनाफ के सोबे जातों से मदद मांगना चाहा कि हम पूरे हिंदुस्तान को मुत्तहिद करने के लिए हम एक हो जाएं, हम सब जुड़ जाएं और जो है साउथ इंडिया से एक ऐसा हमला करें कि अंग्रेज जो है हिंदुस्तान छोड़कर भाग जाए। लेकिन यहां भी वही हुआ कि टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह के फौज के अंदर से एक सादिक पैदा हुआ। हर दौर के अंदर ये मीर जाफर, मीर सादिक, मीर ज़ादा और मीर मिर्ज़ाई इसी तरह के गद्दारों की वजह से मुसलमानों को शिकस्त हुई। यहाँ सादिक ने भी यही काम किया, टीपू सुल्तान की फौज के अंदर इंतशार पैदा कर दिया, उन्हें आस दिलाया, उन्हें लालच दिलाया और उनके सामने बहुत सारी चीजें रखा। और फिर अंग्रेज जब हमला किया तो अंग्रेज का ये पैगाम पहुंचाया सादिक ने टीपू सुल्तान के पास कि देखो तुम जो है अंग्रेज के साथ जो है अपने हथियार को डाल दो, तुम्हारी सल्तनत तुम्हें दी जाएगी और उसके साथ इसके अलावा भी इनाम दिया जाएगा। लेकिन याद रखे टीपू सुल्तान का वो तारीखी जुमला जो सुनहरे हरूफ में लिखा जा सकता है, टीपू सुल्तान ने क्या कहा था, शेर के एक दिन की जिंदगी बेहतर है गीदर की 100 साल जिंदगी से बेहतर। टीपू सुल्तान लड़ते लड़ते शहीद हो गए। इस तरह यहां भी जो है हिंदुस्तान यहाँ इस इलाके के अंदर भी मुसलमानों को कमजोर किया गया। और फिर उसके बाद जो है इस मुल्क की आजादी के लिए बाकायदा जब तहरीक चली और फिर वहां अंबाला के मैदान के अंदर जब इन दोनों मुजाहिदीन ने सैयद शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह और सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह और अपने तमाम मुजाहिदीन अपने तमाम सिपे सालारों के जरिए काम शुरू किया और वहां से तहरीक चलना शुरू हुई। पूरे हिंदुस्तान के चप्पे चप्पे में कोई ऐसा गांव नहीं बचा था, कोई ऐसा शहर नहीं बचा था जहां उन मुजाहिदीन के आवाज यहां तक ना पहुंचती हो। खुद इन्हीं मुजाहिदीन के शागिर्द मौलाना विलायत अली जो शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह के कहने पर जो है शाह इस्माइल और सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह के कहने पर हमारे शहर हैदराबाद दक्कन के अंदर जो है यहाँ दावत का काम, तबलीग का काम, इस्लाह का काम, तरबियत का काम करने के लिए मौलाना विलायत अली यहाँ मौजूद थे। मौलाना विलायत अली वही हैं जो मौलाना इनायत अली के बड़े भाई हैं, जिनकी कुर्बानियों का तस्करा आपके सामने 2-4 लाइन में करूंगा। जब ये दोनों मिलकर वहां जिहाद का काम करते थे और फिर अंबाला के मैदान में वहां के नेपाल के और हजारे के मुसलमानों ने, संगदिल मुसलमानों ने और दूसरी कौम के लोगों ने, जिनका नाम मैं चाहते हुए नहीं ले रहा हूं, दूसरी कौम के लोगों ने अंग्रेजों की वफादारी को कबूल किया और अंग्रेजों का साथ देते हुए मुसलमानों के साथ गद्दारी की और रात में सोते हुए अचानक हमला करवा दिया, जिसके नतीजे में ये दोनों अमीरुल मुजाहिदीन जो है जामे शहादत नोश कर गए। और नतीजे में मुजाहिदीन का तबका जो है वो कम हिम्मत और पस्त हिम्मत वाला हो गया और एहसास कमतरी का शिकार हो गया, इंतशार पैदा हो गया। फौरी तौर पर मौलाना इनायत अली जो है जो सादिक को अजीमाबाद के थे, अजीमाबाद पटना का एक इलाका है वहां के थे, उन्होंने फौरी तौर पर कमाल को संभाला
फौरी तौर पर मुजाहिदीन को हौसला दिया, हिम्मत दी। मौलाना इनायत अली मौलाना विलायत अली के छोटे भाई थे, वो वहां पहुंच गए अजीमाबाद छोड़कर, वहां गए और ढाल को संभाला। और फौरी तौर पर जब इत्तला मौलाना विलायत अली को मिली हैदराबाद में, तो हैदराबाद को छोड़ा और फौरी तौर पर वो भी वहां पहुंच गए और फिर वहां मुनज्जम किया। कैसे कैसे कुर्बानियां, अजीब अजीब कुर्बानियों की तारीख हमारी लिखी गई है। हिंदुस्तान के हर गांव से माली ताउन पहुंचाया जाता था मुजाहिदीन को, और जब अंग्रेज को मालूम होता कि फुला रास्ते से फुला आदमी जा रहा है, उसको पकड़ता, सजा देता। इसी तरह का एक वाकया, इसी तरह का एक वाकया, एक मुजाहिद जो है यहां से अतराज अकनाफ से रकम जमा करके जो है वो जा रहा था रकम पहुंचाने के लिए, अंग्रेज को मालूम हो गया। अंग्रेज की जो चौकियां रहा करती थी, जो हर दरवाजे के बाद चौकी रहती थी, उसके जरिए मालूम हो गया। तो फिर उसका नक्शा, उसकी शक्ल सूरत बता दी गई थी कि कैसा आदमी है, क्या पहनकर जा रहा है। तो उस मर्द मुजाहिद ने मुजाहिदों तक माली ताउन पहुंचाने के लिए और अंग्रेज से बचने के लिए अपने हाथ के खंजर से जो है अपनी एक आंख को निकाल देता है, अपनी एक आंख को निकाल देता है और खुद को जो है एक आंख से महरूम कर लेता है, ताकि आगे की चौकी में अंग्रेज ना पकड़ सके। इसलिए कि अंग्रेज को यह बात बताई गई थी कि वो सही सालिम है, और जब देखेगा अंग्रेज कि सिर्फ उसकी एक ही आंख है तो छोड़ देगा। एक आंख को उन्होंने निकाल लिया। इस तरह की कैसी अजीब अजीब कुर्बानियां हैं। काले पानी की सजाएं, काले पानी की सजा यानी ये जजीरा नुमा अजय जजीरा जहां ले जाकर इन्हें रख दिया जाता था। खाने के लिए कोई चीज नहीं थी, पीने के लिए कोई चीज नहीं, सर ढापने के लिए कोई चीज नहीं थी, वहां सजा दी जाती थी। और रोटी जो दी जाती थी खाने के लिए, उसमें आटे से ज्यादा कंकर, आटे से ज्यादा मिट्टी रहती थी। और फिर उसके साथ साथ जो है जेल की कोठियों में वो उन्हें बंद कर दिया जाता था। और फिर 1857 के बाद जिसको अंग्रेज ने इस जंग को जो है बगावत का नाम दिया, और बगावत का नाम देते हुए हजारों लाखों मुसलमानों को जेलों के सलाखों में डाल दिया, और हजारों और लाखों मुसलमानों को जो है मर्द और औरतों को जो है कत्ल कर दिया गया। खास तौर पर दिल्ली के चौराहों पर जितने खूबसूरत मुसलमान लड़के, जितने खूबसूरत मुसलमान मर्द और औरतें नजर आती थी, उन सबको खत्म कर देता था। इस वजह से कि गोरा रंग जो है सिवाय हमारे अलावा किसी का नहीं रहना चाहिए। दिल्ली के चौराहों पर, दिल्ली की सड़कों पर एक एक साथ कई कई लाशें पड़ी हुई रहती थी, और फिर जो है उन्हें उठाने वाला भी कोई नहीं होता था। और फिर इसी तरह अंग्रेज ने हिंदू मुस्लिम लड़ाई करने के लिए हिंदुस्तान के अंदर जो है हर जगह अंग्रेज का जो पुराना रूल है, अंग्रेज के जो पुरानी आदत, जो पुरानी फितरत है, वही के डिबेट एंड रूल का काम करते हुए हिंदू मुसलमानों के दरमियान तफरका डालते गया। जहां जहां छोटी छोटी हुकूमत थी वहां उनके दरमियान तफरीक डालता गया। और फौज के अंदर जहां मुसलमान भी रहते थे, जहां सिख भी रहते थे, जहां हिंदू भी रहते थे, उसने हिंदू मुसलमानों को बदनाम करने या वरगलाने के लिए उसने एक काम यह किया कि वो जो गोलियां बनाता था, बंदूक की जो गोलियां बनाता था, उसके अंदर जो है गाय का गोबर भी लगाता था और फिर सुअर की चर्बी भी लगाता था, ताकि हिंदुओं को गुस्सा आए कि हमारी मुकद्दस चीज को इस्तेमाल कर रहा है, और मुसलमानों को गुस्सा आए कि खिंजीर का जो गोश्त हराम है इसको इस्तेमाल कर रहा है। और देखते ही देखते मुसलमानों के अंदर खून पकने लगा, और उन्होंने एक चौकी से दूसरी चौकी, एक छावनी से दूसरी छावनी तक रोटी के जरिए पैगाम पहुंचाया, रोटी के जरिए पैगाम पहुंचाया कि अब वक्त आ चुका है कि वो तमाम के तमाम मुसलमान भाई, वो तमाम के तमाम हिंदू भाई जो अंग्रेज फौज के अंदर हैं, वो सब के सब मिलकर जो है एक साथ हमला कर दें। इस तरह के लिए हमले हुए। कितनी तहरीकें हिंदुस्तान के आजादी के लिए पैदा हुई, सिर्फ मैं नाम सुनाता हूं। तहरीक शहीदैन, तहरीक मुजाहिदीन और तहरीक रेशमी रुमाल, तहरीक वहाबी मूवमेंट और तहरीक ऑल इंडिया मुस्लिम लीग, और बहुत सारे, यानी तहरीक रेशमी रुमाल यानी रुमाल के ऊपर लिखकर पैगाम पहुंचाया जाता था, कपड़े के ऊपर पैगाम लिखकर पहुंचाया जाता था मुख्तलिफ किस्म के। और फिर उसके बाद
1857 के बाद मौलाना अबुल कलाम आज़ाद रहमतुल्लाहि अलैह और फिर आपके दौर के लोगों के खान अब्दुल गफ्फार, खान अब्दुल गफ्फार और बहुत सारे लोगों की कुर्बानियाँ वहाँ से शुरू होती हैं और फिर उसके बाद जो है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की एक तवील ज़िंदगी का हिस्सा जेल के सलाखों के अंदर रहा। अभी रात में छूटे जेल से, सुबह दूसरी जेल में चले गए और फिर चंद सालों के बाद दूसरी जेल से निकल आए, तीसरी जेल के अंदर चले गए। मौलाना अबुल कलाम आजाद रहमतुल्लाहि अलैह खलम के जरिए, जुबान के जरिए, तहरीर के जरिए, अपनी जिंदगी के जरिए हिंदुस्तान को आजाद कराने का पूरा ख्वाब मुसलमानों को दिया और मुसलमानों को तैयार करते रहे। सिर्फ मैं आपको नाम सुनाकर अपनी बात को खत्म कर देता हूँ। मुजाहिदीन जिन्होंने पूरे हिंदुस्तान के आज़ादी के लिए फौजों को तैयार करवाया और समारा, उनमें शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी और आपका पूरा खानदान, आपका पूरा खानवादा शुमार है। शाह अब्दुल अजीज, शाह अब्दुल गनी, शाह इस्माइल शहीद, सैयद अहमद शहीद और शेखुल कुल फिलकुल मियाँ नज़ीर हुसैन मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाहि अलैह, मौलाना इनायत अली, मौलाना अब्दुल अजीज रहमाबादी, शेख कताउर रहमान जो मदरसे रहमानियात की जिन्होंने बुनियाद डाली थी, जहाँ के फारिगीन को रहमानी कहा जाता था वो, और फिर उसके साथ साथ जो है खानदानों के खानदान साथ दिए, मोहम्मद अली कुसरवी, अब्दुल कादर कुसरवी, मोहम्मद अली रामपुरी, रशीद अहमद गंगोही, कासिम नानोती, महमूदुल हसन, हुसैन अहमद मदनी, किफायतुल्ला, सईद अहमद, हकीम अजमल खान, अब्दुल गफ्फार खान, मोहम्मद अली जौहर, अबुल कलाम आज़ाद और फिर उसके साथ साथ मुगलिया सल्तनत का सबसे आखिरी नवाब, सबसे आखिरी बादशाह, जब हिंदुस्तान के अंदर खिलाफत अला मनहजिन नबुवा के तहत लाने की कोशिश करने के बाद, जब अंग्रेजों के खिलाफ में एक हमले के अंदर पूरी तरह कामयाब हो गए, तो बहादुर शाह जफर को जो है मुसलमानों ने मिलकर उनके हाथों में सल्तनत रखी और ये मुगलिया सल्तनत के सबसे आखिरी बादशाह थे, और जब अंग्रेज ने फिर से दोबारा हमला किया और रातों में सोए हुए घरों के अंदर से हजारों लोगों को अंग्रेज बाहर ले गया और खत्म करता रहा, तो उस मौके पर बहादुर शाह जफर अपने बेटे के साथ निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की जो दरगाह है, जो मज़ार है दिल्ली के अंदर, उसमें जाकर पनाह ले लिए और वहाँ से फिर अंग्रेज उन्हें वहाँ से गिरफ्तार किया और ले जाकर जेल की कोठरियों में गर्दन के और हाथ में पैर में बेड़िया पहना कर जो है उन्हें जेल की कोठरी में रखा और 3 दिन तक भूखा रखा, 3 दिन तक हर तरीके से भूखा रखा। और 3 दिन के बाद जब बहादुर शाह जफर ने खाने के लिए कुछ मांगा, तो जानते हैं, सुनना चाहते हैं आप, खाने में नाश्ते के तौर पर क्या दिया गया है? वो जिगर होना चाहिए हमारे पास, वो बहादुरी होना चाहिए हमारे पास, वो शुजात होनी चाहिए हमारे पास। हिंदुस्तान का वक्त का बादशाह, और मुगलिया सल्तनत का सबसे आखिरी बहादुर सिपहसालार, बहादुर और नवाब वक्त का 3 दिन के भूख के बाद जब वो मांगा खाने के लिए, तो उसके बेटे का जिगर और उसके बेटे का सर काट कर तश्तरी में रखकर ऊपर से कपड़ा ढाप पर बहादुर शाह जफर की खिदमत में पेश किया गया। बहादुर शाह जफर ने बड़े गमजदा अंदाज में कहा था, मांग कर लाए थे 4 दिन आरजू के, उम्रे दराज मांग कर लाए थे 4 दिन, चार दिन आरजू के। मुख्तलिफ गजलें हैं, उनमें से एक शेर यह है कि दो गज जमीन मिल न सकी कोहे यार में, जो इस मुल्क का, और ये मुल्क कौन सा मुल्क, सिर्फ हिंदुस्तान का आज जो नक्शा है वो नक्शा नहीं, बल्कि इसके अंदर अफगानिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, आपके जितने अलग अलग हैं, पाकिस्तान, ये सारे के सारे जो है उस वक्त हिंदुस्तान था। इतने बड़े हिंदुस्तान का बहादुर और इतने बड़े हिंदुस्तान का आखिरी बादशाह, उसे दो गज जमीन भी मिल ना सकी कोहे यार में दफन होने के लिए। गोया ऐसी कुर्बानियां मुसलमानों ने दी, और जब मुसलमानों ने इस तरह की कुर्बानियां दी, अपनी जान, अपने माल, अपना तन मन धन सब कुछ लुटा दिया, जिसकी गवाही गैर देते हैं, लेकिन आज हिंदुस्तान में ये कहा जाता है कि मुसलमानों, यहां तुम्हारा कुछ नहीं है, तुम इसकी तामीर और इसकी तरक्की के अंदर कुछ नहीं किए हैं, बल्कि हम इसकी तामीर और इसकी तरक्की के अंदर बहुत कुछ किए हैं, और हमें यह कहा जाता है कि हमारा यहां से कोई ताल्लुक नहीं है। हमारे खिलाफ अंग्रेजों ने जो मुकदमे दायर किए, सिर्फ मैं उसका नाम आपको सुनाता हूं,
उसका नाम सिर्फ सुन लीजिए, मुकदमा बगावत अंबाला, मुकदमा अजीमाबाद, मुकदमा बगावत मालदा, मुकदमा साजिश राजमहल, काजी कोर्ट मुकदमा सादिकपुर खानदान, काजी कोर्ट खानदान, खुसरवी खानदान, गजनवी खानदान, लखनवी खानदान, रावपिंडी खानदान, रशीदी खानदान, इन तमाम खानदानों के ऊपर भी जो है मुकदमे हैं और तमाम के तमाम खानदान हैं। आज भी हिंदुस्तान की अदालत और ब्रिटिश कौम की लाइब्रेरियों के अंदर और वहां की अदालतों के अंदर आज भी हमारे आबाओ अजदाद के नाम से मुकदमे चल रहे हैं। वहाबी मूवमेंट के नाम से मुकदमे उस दौर में थे। वहाबी क्या था? ये वहाबी यानी अहले हदीस को वहाबी कहा जाता था। और अंग्रेज जो है वहाबी और अहले हदीस दोनों को एक नाम देकर उसे बदनाम करके हमारे दूसरे जो बिरादरान वतन, हमारे जो दूसरे मुसलमान भाई है उनको हमसे नफरत दिलाने का एक नाम रख दिया वहाबी। और उस वक्त से आज भी अदालतों के अंदर इस नाम से जो है मुकदमा दर्ज है। हजरत, बस खुलासे कलाम यही है कि आज हिंदुस्तान में हमें ये कहा जाता है कि हमारा यहाँ कोई हिस्सा नहीं है। कुछ खमरियों को हिफ्स आलम में टुकड़े टुकड़े मेरी दास्ता के हैं। गोया हर चप्पे चप्पे पर हमारी तारीख है। दिल्ली का कोई दरख्त ऐसा बाकी नहीं, चांदनी चौक तक का कोई ऐसा दरख्त बाकी नहीं है जिसको अगर इसी वक्त अल्लाह ने जुबान दे तो पुकार उठेगा कि मेरे छत पर, मेरे दरख्त पर दसियों उलमा ने कुर्बानी दी है इस मुल्क की आजादी के लिए। इस मुल्क की तहफ्फुज में हमारे आबा व अजदाद का खून है। इस मुल्क की तामीर में हमारे आबा व अजदाद की तारीख है। हिंदुस्तान की आजादी के बाद भी हिंदुस्तान को बनाने संवारने में हमारे आबा व अजदाद की तारीख है। तुम चाहते हो तो जाओ तारीख उठाकर पढ़ो। मोहम्मद अली क्या कहते हैं, दिल्ली के अंदर, अलीगढ़ के अंदर और हमारे इस हैदराबाद के अंदर और हमारे इस मुल्क के अंदर मुसलमानों की क्या कुछ कुर्बानियां है इस मुल्क को रोशनदान बनाने के लिए। ताजमहल हमने दिया, कुतुब मीनार हमने दिया, लाल किला हमने दिया, गोलकुंडा हमने दिया, मुस्लिम अलीगढ़ यूनिवर्सिटी हमने दिया, मिल्लिया जामिया मिल्लिया इस्लामिया हमने दिया, और फिर कितने उस्मानिया यूनिवर्सिटी हमने दी, दायरतुल मारिफ हमने दिया। गोया सब कुछ हमारा है जिससे आज तुम बैठ कर खाते हो। एक ताजमहल तुम नहीं बना सकते हो, एक कुतुब मीनार तुम नहीं बना सकते हो। आज भी हमारे शहर के गोलकुंडे की दीवारें, आज भी हमारे सात गुम्बद की दीवारें इस बात की गवाही देती हैं कि हिंदुस्तान मुसलमानों ने इसकी तरक्की के लिए बहुत कुछ किया है। लिहाजा हमको चाहिए कि हम जो है सबसे पहले तो अपने आप को बनाने संवारने की कोशिश करें और फिर हमारे आबा व अजदाद की तारीख को याद रखें। और इस तारीख के जरिए ही जो है हम हमारे हिंदुस्तानी वासियों तक पहुंच सकते हैं और बता सकते हैं कि हम कौन हैं, हमारा मकाम क्या है, हमारी हैसियत क्या है और हमारा तारीख हमें किस नाम से याद करती है और तारीख के अंदर हमारे आबा व अजदाद की क्या कुर्बानियां हैं। लिहाजा हमको चाहिए कि हम जो है अपने नौजवानों को इस्लामी तारीख से रोशनास करवाएं और हिंदुस्तान में मुसलमानों की तारीख से रोशनास कराएं। जैसा कि मैंने कहा, तकरीबन 400 साल की हिंदुस्तान की आज़ादी की तारीख है, 400 साल की हिंदुस्तान की आज़ादी की तारीख है। 1857 के बाद हिंदुस्तान की आज़ादी की तारीख शुरू नहीं होती है। ये भी एक बड़ा मसला है, अमानत में खयानत है, क्योंकि पहले के 300 साल हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए मुसलमानों ने क़यादत संभाली थी और 1857 के बाद दूसरी कौमें भी मुसलमानों के साथ मिलकर आई, इसलिए बाप की तारीख उन्होंने याद रखी और बाप की तारीख को उन्होंने हीरो बनाकर पेश किया और पहले की तारीख को ख़त्म कर दिया। हमें ऐसे मौके पर इन 400 साल तारीख को याद करना चाहिए, मालूम होना चाहिए कि हमारे आबा व अजदाद ने कैसी कैसी कुर्बानियाँ दी हैं और किस तरह अंग्रेज़ को नाक के तले चने चबाते हुए इस मुल्क से उसे जाने पर वापस किया गया था। अंग्रेज़ तिजारत के नाम पर दाखिल हुआ था और शाहजहाँ के इलाज के नाम पर वो यहाँ इस मुल्क के अंदर जम गया और यहाँ हिंदुस्तान जो सोने की चिड़िया थी, जिसको मुसलमानों ने सोने की चिड़िया बनाई थी, आखिर हुकूमत किसकी थी? आखिर हुकूमत मुसलमानों की थी, मुसलमानों से छीना, इसीलिए तो मुसलमानों का सामना था और मुसलमानों ने कुर्बानियां दी है। आज जो कहते हैं कि मुसलमान जो है मुल्क का गद्दार है, मुल्क का अगर गद्दार होता तो मुसलमान जहां से आए थे,
जिस तुम्हारे कहने के मुताबिक वहां वापस चले जाते थे, सोने की चुड़िया नहीं बनाते थे। अंग्रेज आकर सोने की चुड़िया जैसे मुल्क को लूट कर गया, लेकिन मुसलमान आए तो इस मुल्क को सोने की चुड़िया बना दिए, और इस मुल्क को लूटने वाले तुम्हारे अपने थे, हम नहीं थे। आज जिनके तुम सच्चे फॉलोअर बन रहे हो, उसी अंग्रेज ने उसी के पैरोकार इस मुल्क को लूटा है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है, अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अपने आबा व अजदाद की तारीख पढ़ने और जानकारी रखने और अपने अंदर वो हौसला और शुजात और बहादुरी पैदा करने की अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हिंदुस्तान के हालात को बदल दे, अल्लाह ताला मुल्क के हालात को बदल दे, और हमें अपनी जिम्मेदारी का एहसास पैदा करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हमें दावत इल्लाह का फरीजा अंजाम देते हुए बिरादरान वतन को इस्लाम की दावत और इस्लाम की तबलीग उन तक पहुँचाने की हमें तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हमारी कोशिशों को कबूल फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हमारे नौजवानों की हिफाजत फरमाए, हमारे मसाजिद की हिफाजत फरमाए, मदारिस की हिफाजत फरमाए, उलमा की हिफाजत फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला मसाजिद की और मदारिस की, उलमा की, नौजवानों की, मुसलमान मर्द और ख्वातीन की, उनकी जायदाद की, अल्लाह आप ही मुहाफिज हैं, आप ही हामी हैं, आप ही मददगार हैं। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। अल्लाह इस मुल्क में जहाँ मुसलमानों की, आपके अपने दीन व ईमान के मानने वालों की, जहाँ तकरीबन 800 साल हुकूमत करते हुए इस मुल्क को बनाने संवारने की कोशिशें की थी, अल्लाह हमें भी जो है इस मुल्क को फ़ायदा पहुँचाने वाला बना दीजिए, अपने दीन व ईमान की दावत को तबलीग करने वाला बना दीजिए। आमीन। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिल आयातिल हकीम इन्नहु तआला जब्बारुन बरीम बर्रुर रहीम व रब्बुल हकीम।